Hello friends and welcome to the Exams Made Simple, and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 25th of April 2019. So, 25 April 2019 ka news analysis dekhte hain. Before we start, these are the questions for you today. First question is, why did India industrialize only gradually in the time of Britishers? Britishers ke time mein India gradually hi kyun industrialize hua? Options are A. Capitalist helped to set up new industries. B. Many technicians came from different parts of the world to set up new industries. C. Britishers seized and handicapped Indian cottage industries. Yeah, D. People were fond of new machines, machine-made goods. Okay, so you have to tell you why it was gradually in the time of Britishers India industrialized. Ho raha tha. Question number 2 is, which one of the following is used by the International Court of Justice in disputes concerning riparian rights? So riparian rights ke liye kaun sa technique use karte, kaun sa agreement use karte International Court of Justice mein? Options are A. Geneva Agreement, B. Helsinki Agreement, C. Paris Agreement, ya C. Reykjavik Agreement. Question number 3 is, the annual range of temperature in the interior of the continent is high as compared to coastal areas. What is the reason for this? One is thermal difference between land and water. Second is variation in altitude between continents and oceans. Third, presence of strong winds in the interior. Fourth, heavy rains in the interior as compared to coast. You have to select the correct code. Options are 1 only, 1 and 2 only, 2 and 3 only, 1, 2, 3 and 4. So these are the 3 questions for you today. Please do try to answer these questions in the comment section below. Now friends, those who want to get the current affairs PDF, they can get it from the links given in the description and comment section below. Jinko lagta hai current affairs weak hai ya jo nahi pad paaye hain, they can get it from the links. And puri comprehensive PDF hai, that will be for prelims as well as mains examination. Pura Hindu PIB dono compilation hai. You can get it from the links in the description and comment section. Now the first news is not very important for us, but just क्योंकि आपको पता होना चाहिए paper पढ़ने के बाद कि क्या चल रहा है, तो आपको पता होना चाहिए. Supreme Court is firm on unearthing larger plot against CGI. Supreme Court का ऐसा कहना है कि बहुत बड़ा एक कोई conspiracy हो रही है Chief Justice of India के against, and this is a direct attack on the judiciary. Therefore हम पूरा इसकी जड़ तक जाएंगे. We will go into the roots. We will inquire, inquire and inquire. ये देखो लिखा है इन्होंने. We have resolved to inquire, inquire and inquire till it gets to the root of these sexual harassment allegations जो Justice Ranjan Gogoi के ऊपर हुए हैं. इसके पीछे क्या conspiracy है? आपको वैसे पता है कि एक internal committee बनाई गई है, 3 member की, ऐसे बोबड़े उसको lead कर रहे हैं ना, तो आगे उसके बारे में भी अपन देखेंगे. But this is the thing which you should remember. उन्होंने CBI इन सबसे भी request की है कि आप पता करिए क्या है क्या नहीं है, ये सारी चीज़ें भी हुई हैं ना. So this was the news. Now let's move to the next pages. आगे की तरफ move करते हैं. देखो आज news बहुत अच्छी आई नहीं थी. यहाँ BRI के बारे में आया, तो BRI तो आपको पता है कि Belt and Road Initiative है. चाइना ने OBOI यानी कि One Belt One Road Initiative खोला था. इसमें एक तो उनका land route है, one is the land route, second one is the maritime route. Okay, दोनों हैं. And maritime route में इंडिया में जो कोलकाता है, कोलकाता का port आता है, ये भी आपको याद रखना है. That is also inside that. Then इसके अंदर CPEC यानी कि जो चाइना पाकिस्तान का इकोनॉमिक कॉरिडोर है, वो भी आता है, जो कि हमारे गिलगित बाल्टिस्तान रीजन से पास होता है. एंड दैट इज़ द रीज़न वाई इंडिया इज़ अपोजिंग दैट, बिकॉज इंडिया ट्रीट्स इट एज अ डायरेक्ट अटैक ऑन इट्स सॉवरेंटी. ओके, फिर BRI के बारे में एक और रिसेंट फैक्ट ये था कि इटली इज़ द फर्स्ट G7 कंट्री टू ज्वाइन दिस पैक्ट. ओके, तो इटली हैज़ बिकम द फर्स्ट G7 नेशन टू ज्वाइन दिस पैक्ट ऑफ OBOR. तो ये भी आपको याद रखना है. दैट इज़ द थिंग विच यू हैव टू रिमेंबर. यहाँ पर कुछ खास आया नहीं था. इन्होंने बोला था कि OBOR बहुत अच्छी चीज है. सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पेज. आगे की तरफ हम मूव कर सकते हैं. यहाँ टाइगर रिजर्व, वायनाड टाइगर रिजर्व की बात की गई है. वायनाड की बात की गई है, तो ये कहाँ पर है याद रखेगा, ये केरला में है. यू हैव टू रिमेंबर दिस. ये कहाँ पर है, ये केरला में है. तो रिमेंबर दैट ऑल्सो. वायनाड टाइगर रिजर्व की लोकेशन इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है, पूछता है UPSC. 10 पाक बेस्ड टेररिस्ट हैड रोल इन क्रॉस LOC ट्रेड. तो 10 पाकिस्तान बेस्ड टेररिस्ट का रोल था, जिन्होंने इलीगल वेपन्स, नारकोटिक्स और फेक करेंसी को इधर से उधर किया, मतलब कि जो इंडिया और पाकिस्तान का बॉर्डर उसको क्रॉस कराया. उसमें 10 टेररिस्ट्स का हाथ था, जो कि पाकिस्तान बेस्ड टेररिस्ट थे, ये भी पता चला है रिसेंटली, है ना. और आपको पता है कि जो ये नारकोटिक्स, फेक करेंसीज और इनसे का ट्रेड हुआ, इसके कारण इंडिया ने क्या किया कि LOC पे जो ट्रेड है उसको बंद ही कर दिया है ना. तो इंडिया हैज़ शट डाउन द ट्रेड एट LOC. तो बहुत सारे उसका भी नुकसान बहुत हो रहा है. ओके, ये सारी चीज़ें हो रही हैं.
और बहुत सारी एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ हैं, जो बहुत सारा इलीगल फंड था जो कि आ रहा था फ्रॉम दिस बॉर्डर, इस बॉर्डर से क्रॉस होकर आ रहा था, तो वो सारी चीज़ें भी हुई हैं। फिल्म अवार्ड्स टू बी अनाउंस्ड आफ्टर इलेक्शन। अब जो नेशनल फिल्म अवार्ड है, 66th नेशनल फिल्म अवार्ड जो है वो इलेक्शन के बाद डिक्लेयर होंगे, ऐसा कहा गया है। क्यों ऐसा कहा गया है? क्योंकि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट यानी कि आचार संहिता लागू है अभी भी, है ना, वो वही एक रीज़न है कि जो विनर्स हैं 66th नेशनल फिल्म अवार्ड के वो इलेक्शन के बाद बताए जाएंगे। और इसका जो रीज़न दिया गया है वो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट यानी कि आचार संहिता बताया गया है। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में आप सबको पता है कि इलेक्शन कमीशन लगाता है। कब लागू होता है ये उस दिन से लागू होता है जिस दिन से शेड्यूल बता दिया जाता है बाय द इलेक्शन कमीशन। इलेक्शन कमीशन यानी कि आर्टिकल 324 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ये भी याद रखिएगा, आर्टिकल 324 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन 1993 से इसमें परमानेंटली 3 मेंबर्स हो गए हैं। प्रेसिडेंट डिसाइड करता है। 3 मेंबर कौन कौन से हो गए हैं? अब एक तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, बाकी के 2 इलेक्शन कमिश्नर्स हैं। ओके, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को रिमूव करने का जो प्रोसीजर है दैट इज सेम एज द प्रोसीजर ऑफ सुप्रीम कोर्ट जज, लेकिन बाकी के जो 2 इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनको रिमूव करने के लिए आपको केवल सजेशन फ्रॉम द चीफ इलेक्शन कमिश्नर चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कुछ चीज़ें उनकी इंडिपेंडेंस को भी अफेक्ट करती हैं, ये भी हमने देखा था, है ना। तो ये सारे फैक्ट्स मैंने आपको बता दिए। नाउ लेट्स कम टू द एडिटोरियल सेक्शन। फर्स्ट इज रिगार्डिंग द कंपनसेशन गिवन टू द बिल्किस बानो। बिल्किस बानो है कौन? बिल्किस बानो इज अ विक्टिम ऑफ 2002 गोधरा राइट्स। याद रखिएगा, बिल्किस बानो कौन है? शी इज़ अ विक्टिम ऑफ 2002 गोधरा राइट्स। अब ऑथर ने बोला है कि बहुत सारा इंजस्टिस था जो कि बिल्किस बानो ने सफ़र किया, इतने सालों से बहुत सारा इंजस्टिस था जो उसने सफ़र किया। एंड एक चीज़ ऑथर ने हाईलाइट की कि ऐसे जो केसेस होते हैं जहाँ पे मॉब अटैक करती है, जैसे कि जो गोधरा राइट्स था उसमें भी मॉब थे, मतलब कोई प्रॉपर चेहरा तो था नहीं, है ना, पूरा जनता है और भीड़ कर रही थी। तो ऑथर ने कहा कि जब भीड़ इस तरह का कोई वॉयलेंस करती है या करती है तो केवल कंपनसेशन ही एकमात्र सहारा रहता है, क्योंकि आप किसी को क्रिमिनल कन्विक्ट तो नहीं बना सकते, तो उसमें बेसिकली आपके पास कन्विक्शन कंपनसेशन ही एकमात्र सहारा रहती है जो कि जस्टिस प्रोवाइड करती है। द कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर वॉज अमेंडेड इन 2008 टू इंसर्ट सेक्शन 357A। तो CRPC जो है उसमें 357A सेक्शन इंसर्ट किया गया, अंडर विच एवरी स्टेट गवर्नमेंट हैज़ टू प्रिपेयर अ स्कीम टू सेट अप फंड फ्रॉम विच कंपनसेशन कैन बी पेड टू विक्टिम्स ऑफ क्राइम। ओके, 357A जो सेक्शन है CRPC का, वो कहता है कि हर स्टेट गवर्नमेंट को एक फंड बनाना पड़ेगा जिसके थ्रू वो कंपनसेशन प्रोवाइड कर सके टू द विक्टिम्स ऑफ क्राइम, जो क्राइम के विक्टिम्स हैं उनको फंड प्रोवाइड कर सके, है ना, ये सब याद रखिएगा। तो उसी के तहत बिल्किस बानो को भी काफ़ी कुछ कंपनसेशन प्रोवाइड किया गया एंड ये इनजस्टिस बहुत हुआ, लेकिन फाइनली थोड़ा रिलीफ तो मिला होगा। बियॉन्ड द फ्री ट्रेड आइडलिज्म। अब बेसिकली जो ये आर्टिकल है ये क्रिटिक है इन द मैनर इन विच फ्री ट्रेड इज़ कैरीड आउट अक्रॉस द वर्ल्ड नाउडेज। ओके, तो ऑथर का ये कहना है द केस फॉर फ्री ट्रेड इज़ दैट इफ ईच पर्सन इज वुड डू ओनली वॉट ही और शी डज बेटर देन एवरी वन एल्स देन ऑल वुड ट्रेड विद ईच अदर एवरी वंस वेलफेयर विल इंक्रीज। ऑथर का ये कहना है कि अगर हम बेसिकली ये सोच लें कि हम केवल वही चीज मतलब हम उस चीज़ को करेंगे जिसमें हम अच्छे हैं, दूसरों से अच्छे हैं, तो सबको सबकी ज़रूरत पड़ेगी और फिर इससे होगा क्या कि इससे ट्रेड और बढ़ेगा, सबकी ज़िंदगी में वेलफेयर बढ़ेगा एंड जो ग्लोबल इकोनॉमिक साइज़ है वो भी बढ़ेगी और ग्लोबल इकोनॉमिक साइज़ में जो सबका हिस्सा है वो भी बढ़ेगा एंड कोई इनफिशेंसी नहीं रहेगी। फॉर एग्जांपल ऑथर ने कहा है कि जो फ्री ट्रेड इस तरीके का है ना उसके कारण हमारा जॉब्स भी बहुत नुकसान हुआ। जैसे फॉर एग्जांपल चाइना ने टॉयज़ बनाए तो उन्होंने इंडिया का पूरा मार्केट कैप्चर कर लिया, इंडिया बेचारा थोड़ा थोड़ा इधर किया थोड़ा उधर किया तो कुछ अच्छा नहीं कर पाए इससे, मतलब हर चीज़ हम इम्पोर्ट ही कर रहे हैं, कोई चीज़ ऐसी नहीं जो हम फुल फ्लेजेडली खुद बनाते हो। तो ऑथर का ये कहना है कि अगर हम सपोज़ हम ट्रक्स में और इन सब में अच्छे नहीं थे तो हम ट्रक्स और ऑटोमोबाइल्स नहीं बनाते, हम उसको जर्मनी से या USA से लेते रहते, है ना, और हम किस चीज़ पर इन्वेस्ट करते हम उन चीज़ों पर करते जिनमें हम दूसरों से अच्छे थे। तो वो चीज़ ऑथर ने कही है कि ये थ्योरी होनी चाहिए थी। ऑथर हाईलाइट्स दैट अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी ऑफ फ्री ट्रेड दैट एवरीवन शुड प्रोड्यूस व्हाट दे आर बेस्ट एट, इंडियन शुड नॉट हैव बॉदर टू लर्न हाउ टू प्रोड्यूस ट्रक्स बसेज एंड टू व्हीलर्स। बहुत सही बात है, हम नहीं बॉदर करते और नहीं बॉदर करते अगर तो हमारा पूरा रिसोर्सेज जो हमारा शेयर हो रहा है ऐसी जगहों पे जहाँ इनएफिशिएंट हैं हम वो नहीं होता, तो इनएफिशिएंसी नहीं आती, और अगर हम वही कर रहे होते जिसमें हम बेस्ट हैं देन देयर वुड नॉट हैव बीन एनी इनएफिशिएंसी। ऑथर सेंट्रल आर्ग्यूमेंट इज दैट थ्योरी ऑफ फ्री ट्रेड हैज़ स्कटर्ड द जॉब ग्रोथ इन इंडिया। ऑथर का कहना है कि जो ये
फ्री ट्रेड की जो थ्योरी है, जो पुरानी वाली थ्योरी है, उससे जो जॉब मार्केट है हमारे इंडिया का वो अच्छा नहीं हुआ है। हमको क्या करने की ज़रूरत है, बेसिकली हमको एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी लाने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल पॉलिसी, उस पर उन चीज़ों पर फोकस करने की ज़रूरत है जिसमें हम अच्छे हैं। दूसरा, हमको एक जॉब रिलेटेड पॉलिसी लाने की ज़रूरत है। वी शुड गिव, मतलब हमको अभी, हमने अभी तक इसको इंपॉर्टेंस दिया ही नहीं है इंडिया में जॉब्स को डेवलप करने के लिए और एम्प्लॉयमेंट एंड इनकम पॉलिसी को। तो ना हमारे यहाँ इनकम है ज़्यादा लोगों की, ना हमारे यहाँ एम्प्लॉयमेंट है लोगों के पास। तो हमको एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी चाहिए, प्लस हमको एक एम्प्लॉयमेंट एंड इनकम पॉलिसी चाहिए। तो ये दोनों चीज़ आप नोट कर लीजिएगा कि हमको एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी चाहिए, वी नीड अ प्रॉपर इंडस्ट्रियल पॉलिसी एज वेल एज वी नीड अ प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट एंड इनकम पॉलिसी। तो ये दोनों की ज़रूरत है। चाइना से इंडिया को कंपेयर करते ऑथर ने ये कहा है कि 1990 में अगर हम देखें तो इंडिया वॉज कंपेरेबल टू चाइना। 1990 में दोनों की कंडीशन सेम थी, लेकिन अगर हम 2009 में देखें उसी चाइना को तो चाइना वॉज 10 टाइम्स ग्रेटर देन इंडिया। तो हमको मैन्युफैक्चरिंग में देना पड़ेगा, और कैपिटल गुड प्रोडक्शन में तो चाइना 50 टाइम्स लार्जर है। कैपिटल गुड्स के प्रोडक्शन में चाइना 50 टाइम्स लार्जर है ना। तो चाइना ने हमारे यहाँ का मार्केट भी कैप्चर कर लिया। तो ये सारी चीज़ें हमको करना है। वी नीड टू, हमको प्रोडक्शन के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, हमको एक प्रॉपर इंडस्ट्रियल पॉलिसी चाहिए, प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट एंड इनकम पॉलिसी चाहिए, तभी हम कुछ अच्छा कर पाएंगे। और जो ज़्यादा ये फ्री ट्रेड रिलेटेड हो रहा है ना, इस पर हमको ज़्यादा नहीं ध्यान देना चाहिए। पॉलिटिकल कैरियरिज्म इज़ फाइन बट सैड। तो पॉलिटिकल कैरियरिज्म मतलब कि जैसे आपको पॉलिटिक्स एज अ कैरियर ले रहे हैं लोग यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे नहीं है तो चलो अगली पार्टी में चले जाते हैं। तो बेसिकली आप एक तरीके से किसी एक आइडियोलॉजी के नहीं लगते हो, तो लोग कन्फ्यूज रहते हैं बेसिकली, उसके ऊपर ये आर्टिकल है। स्पेशली द पार्टीज स्पोक्स पर्सन, ऑथर का कहना है बेसिकली जो प्रियंका चतुर्वेदी अभी जो कांग्रेस की स्पोक्स पर्सन थी, प्रवक्ता थी, उन्होंने छोड़ दिया कांग्रेस एंड शिवसेना में चली गई हैं। तो ऑथर का कहना है कि एक तरीके से ये जो है ये पॉलिटिकल कैरियरिज्म है कि आपको एक जगह नहीं समझ में आ रहा तो आप दूसरी जगह चले जा रहे हो, आप जम करके तीसरी जगह चले जा रहे हो, और आप हर जगह यही क्लेम करते हो कि मेरी आइडियोलॉजी इस पार्टी की आइडियोलॉजी से मैच करती है। तो आपकी आइडियोलॉजी एक्चुअली में है क्या? या तो आपकी आइडियोलॉजी कुछ है ही नहीं, या फिर आप अगर सबको ही अपनी आइडियोलॉजी बोलते हैं तो फिर आपकी आइडियोलॉजी है क्या? ऑथर ने बोला कि स्पेशली जो स्पोक्स पर्सन है उनका जाना तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि मतलब वो एक तरीके से पूरे विश्व की आवाज़ होती है, मतलब उस पार्टी की तरफ से वो पूरे वर्ल्ड को रिफ़र करती है ना। और तो ये इंपॉर्टेंट है। श्रीलंका में अभी जो ईस्टर के मौके पर जो अटैक हुआ उसने पूरा दहला के रख दिया, उसके ऊपर ये आर्टिकल है। मेनी पीपल, मोर देन 350 पीपल हैव बीन किल्ड देयर एंड इट हैज़ मतलब गिवन द शॉक वेव्स टू द श्रीलंकन पीपल। बहुत ज़्यादा वहाँ शॉक वेव्स हैं। एंड श्रीलंका में कोई नई बात नहीं है वैसे, क्योंकि एथनिक कन्फ्लिक्ट भी ले लो, चाहे इंसरेक्शंस ले लो, राइट्स ले लो, असैसिनेशंस ले लो, कॉन्स्टिट्यूशनल कू ले लो, ये सारी चीज़ें वहाँ बहुत होती हैं। ओके, लेकिन ये जो तरीके का अटैक था ये बहुत अनप्रेसिडेंटेड था, इसके पहले ऐसा कुछ हुआ नहीं था, इस तरीके का जो टेररिस्ट अटैक था बेसिकली वो। ओके, एंड बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनका ये अटैक हुआ है, क्योंकि वहाँ सोशियो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज़ बढ़ रही हैं, जो इकोनॉमिक प्रिकैरियसनेस है वो बढ़ रही है, कंसंट्रेशन ऑफ पावर विद इन अ क्लोज्ड सर्कल ऑफ ग्लोबल एंड इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल एलिट्स, तो जो कंसंट्रेशन ऑफ पावर है कुछ हाथों में रह गई है, एंड बहुत सारा डिसकंटेंट है, इंटॉलरेंस है लोगों के अंदर, और फाइनली टेररिज्म तो है ही। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसके कारण कहीं ना कहीं ये अटैक, जिसने इस अटैक को जन्म दिया, और हो सकता है फ्यूचर में भी ऐसे अटैक्स होते रहे, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं, और वहाँ पे जो सोशल इकोनॉमिक जो गैप है उसको कम करने की ज़रूरत है, जो पावर है उसको थोड़ा रीडिस्ट्रीब्यूट करने की ज़रूरत है, तो उसको थोड़ा डिसेंट्रलाइज करने की ज़रूरत है। ओके, एंड जो एक्सट्रीमिज्म होता है उसको हमको रोकने की ज़रूरत है, इनसिक्योरिटी को कम करने की ज़रूरत है। टेकिंग एडवांटेज ऑफ BRI, बेसिकली ये आर्टिकल, इसमें ऑथर ने ये कहा है कि इंडिया को ऑब्जर्वर भेजना चाहिए था टू द बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव ऑफ चाइना। हमको ऑब्जर्वर भेजना चाहिए था, प्लस हमको एडवांटेज लेना चाहिए बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को। ऑथर ने यह कहा कि ये $30 trillion से ज़्यादा का जो कंजम्पशन ग्रोथ होगा इससे बाय 2030, और केवल $1 trillion एक्सपेक्टेड टू कम फ्रॉम वेस्टर्न इकोनॉमीज एंड मोस्ट ऑफ द रेस्ट इज फ्रॉम एशिया। तो इतना ज़्यादा जब एशिया में डेवलपमेंट, इतना ज़्यादा पैसा जब एशिया में रहेगा तो क्यों नहीं उसका बेनिफिट इंडिया ले। ऑथर का ये कहना है कि $30 trillion, उसमें भी केवल $1 जो आएगा वो वेस्टर्न इकोनॉमी से आएगा, तो क्यों ना बाकी के $29 trillion का एडवांटेज इंडिया भी ले, ऑथर का ये कहना है। दूसरी चीज़ ऑथर का ये कहना है कि ठीक है, हमने बोला कि हमको सॉवरेनिटी का इशू है, लेकिन सॉवरेनिटी का इशू सॉल्व करने की जगह हम सीधे सीधे इसको दरकिनार नहीं कर सकते, हम सीधे ये नहीं बोल सकते कि नहीं हमको BRI में नहीं इंटरेस्ट है, क्योंकि अगर हम देखें तो USA के मना करने के बाद भी इटली ने ज्वाइन किया, द फर्स्ट G7 कंट्री टू ज्वाइन
BRI was Italy. उसने USA के मना करने के बाद भी ज्वाइन किया, तो कहीं ना कहीं इसका बेनिफिट तो है। देखो यार, IMF तक ने इसकी तारीफ की, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने भी कहा कि इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन टू द ग्लोबल इकोनॉमी। IMF जिसको बोल रहा है कि ग्लोबल इकोनॉमी के लिए बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, उसको हम इस तरीके से दरकिनार करके उसके किसी भी लाभ को ना लें, सो दैट विल बी वेरी दैट विल नॉट बी वेरी गुड फॉर इंडिया, हमारे लिए वो अच्छा नहीं है ना। And we should take the commercial advantage of this BRI. हमको BRI का commercial advantage लेना चाहिए। फिर दूसरी चीज़ author ने ये कही है कि हमको basically इसका use करना चाहिए to improve connectivity in the ASEAN region. हम अगर इसका use करते तो हम proper connectivity बना सकते हैं Association of Southeast Asian Nations, ASEAN Nations की तरफ। And India needs to work towards multilateralizing the BRI with a set of rules. हमको उसको multilateralize करने की ज़रूरत है BRI को with a set of rules. तो वो सारी चीज़ें हम बात कर सकते हैं, लेकिन हमको बात तो करनी पड़ेगी, हमको अपना ऑब्जर्वर तो भेजना ही पड़ता। एंड ये सारी चीजें ऑथर ने यहां पे डिस्कस की कि BRI का एडवांटेज लो, उसको इस तरीके से दरकिनार ना करो। अब लेट्स मूव टू द नेक्स्ट न्यूज आइटम। सुप्रीम कोर्ट जज पैनल जो बना है बेसिकली अभी रिसेंटली, तो वुमेन कंप्लेनेंट जो थी जिसने कहा था कि सेक्सुअल हैरेसमेंट के मेरे साथ हुआ है, उसने कहा कि एनवी रामना जो इंक्लूड किए गए हैं उस कमेटी में वो गलत है, क्योंकि एनवी रामना बहुत अच्छे दोस्त हैं, दे आर हिज फ्रेंड्स एंड फैमिली विद द चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, तो ऐसे लोगों को नहीं इंक्लूड करना चाहिए। तो देखो भैया, अब ये भी दिक्कत हो गई उनको कि इनको नहीं करना चाहिए, ऐसे बोवड़े वो कमेटी लीड कर रहे हैं, इसके अलावा इंदिरा बनर्जी उसमें और है ना, तो ऐसे बोवड़े, एनवी रामना, इंदिरा बनर्जी, ये तीन मेंबर कमेटी है जो कि देख रही है सारे मैटर को। अब एनवी रामना से उसको दिक्कत है ना, तो ये भी आपको याद रखना है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जे ऑफ ये जो बोवड़े पैनल है वो वायलेट करता है लॉ को, ऐसा वुमेन एक्टिविस्ट ने कहा है सुप्रीम कोर्ट जजेस को। क्यों ऐसा कहा है, देखो क्यों करता है, क्योंकि विशाखा गाइडलाइंस को अगर हम देख रहे हैं जो सेक्सुअल हैरासमेंट एट वर्क प्लेस से रिलेटेड है, विशाखा गाइडलाइंस या विशाखा जजमेंट जो कि सेक्सुअल हैरासमेंट एज वर्क प्लेस से रिलेटेड है, उसमें ऐसा कहा गया कि जो कमेटी बनती है उसमें आउटसाइड मेंबर का होना जरूरी है। अब ये जो कमेटी बनी है इसमें तो तीनों घर के लोग ही हैं, है ना, तो जब घर के लोग ही हैं और बाहर का कोई मेंबर इंक्लूड नहीं किया गया है तो कहीं ना कहीं ये वायलेट तो कर ही रहा है, तो उसको ये चीज़ यहाँ पे उन्होंने हाईलाइट किया कि यहाँ पे बाहर का कोई मेंबर नहीं है तो कैसे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि फ्री एंड फेयर इंक्वायरी होगी। तो फ्री एंड फेयर इंक्वायरी हो, इसके लिए वो चाहते हैं कि उसमें बाहर का भी कोई आउटसाइड में एक्सपर्टीज या मेंबर रहे। US इज सेंडिंग आर्म सोल्जर्स टू मैक्सिको बॉर्डर। अब जो मैक्सिको बॉर्डर है वहाँ पर आर्म्ड सोल्जर्स भेज रहे हैं ये डोनाल्ड ट्रंप। क्यों भेज रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है कि वहाँ से आने वाला हर व्यक्ति जो है वो टेररिस्ट है, मेक्सिको से आने वाला हर व्यक्ति टेररिस्ट है, ऐसा डोनाल्ड ट्रंप का मानना है। तो बेसिकली इसी कारण से वो चाहते नहीं कि कोई वहाँ से आए। और वर्कर्स स्मोक्ड एट नोट्रेडेम कैथेड्रल। तो नोट्रेडेम कैथेड्रल में आग लग गई थी 15 अप्रैल के आसपास। नोट्रेडेम कैथेड्रल कहाँ पर है आपको याद रखना, इट इज इन पेरिस फ्रांस, फ्रांस पेरिस में है ये, और इसके बारे में एक किताब लिखी गई जिसको विक्टर ह्यूगो ने लिखी, ये भी आपको याद रखना। तो ये तीन फैक्ट याद रखिएगा, कहाँ पर है ये, पेरिस में है, पेरिस कहाँ पर है, फ्रांस में है, और तीसरा फैक्ट इसकी ये बुक किसने लिखी थी, बुक लिखी थी विक्टर ह्यूगो ने लिखी थी। ओके, USA not to attend China's Belt and Road Forum. तो Washington will not send officials to a Beijing summit जो कि Belt and Road Forum से related है, तो USA उसमें अपने एम्बेसी के लोगों को नहीं भेजेगा, तो याद रखेगा। LIBOR transitions open up new avenues for startups and all for IT majors, है ना। तो LIBOR क्या होता है, LIBOR जैसा इंडिया में क्या है, मैं ये चीज़ आपको बताना चाहता हूँ। LIBOR का फुल फॉर्म होता है लंडन इंटर बैंक ऑफर्ड रेट, याद रखिए LIBOR स्टैंड्स फॉर लंडन इंटर बैंक ऑफर्ड रेट। देखो नॉर्मल सी बात है, कॉमन सेंस है, लंडन इंटर बैंक ऑफर्ड रेट, तो ये एक बैंक दूसरे बैंक के लिए जो इंटरेस्ट रेट रखता है उसके ऊपर है ये बेसिकली। इट्स अ बेंचमार्क रेफरेंस फॉर एवरेज इंटरेस्ट रेट यूज्ड बाय अ ए ग्रेड बैंक एज ऑफर फॉर लेंडिंग देयर फंड्स टू अनदर ए ग्रेड बैंक। तो एक ए ग्रेड बैंक जो दूसरे ए ग्रेड बैंक को लेंड करता है मनी जिस ऑफर जिस इंटरेस्ट रेट पे बेसिकली, वो LIBOR कहलाती है। इट इज लंडन इंटर बैंक ऑफर्ड रेट, लंडन इंटर बैंक ऑफर्ड रेट, ये बेंच मार्क रेफरेंस है फॉर एवरेज इंटरेस्ट रेट यूज बाई अ ए ग्रेड बैंक एज एन ऑफर फॉर लेंडिंग देयर फंड्स टू अनदर ए ग्रेड बैंक, है ना, याद रखिएगा। जो पहली बार ये LIBOR रेट पब्लिश किए गए थे तो 1986 में किए गए थे, और उस समय तीन मेजर करेंसीज में थे ये, यूनाइटेड स्टेट्स की जो डॉलर है,
येन जो है, जापानीज येन जो है, इसमें लिखा नहीं है सॉरी, जापानीज येन जो है, और तीसरा है ग्रेट ब्रिटेन का पाउंड। तो याद रखिएगा यूएसए का डॉलर, जापान का येन और आपका ग्रेट ब्रिटेन का पाउंड, तो ये तीन करेंसीज से स्टार्ट हुआ था, याद रखिएगा। करेंटली इसमें पांच करेंसीज हैं, इसमें स्विस का ये फ्रैंक भी है, यूरो है, इसमें पाउंड स्टर्लिंग है, जापानीज येन है और डॉलर है, याद रखेगा। तो ये पांच करेंसीज में डील करता है, लेकिन याद रखेगा किसके लिए करता है, कि एक ए ग्रेड बैंक जब दूसरे ए ग्रेड बैंक से जो इंटरेस्ट रेट इसमें पैसा लेता है वो इसमें लाइबॉर कहलाता है, यानी कि लंडन इंटरबैंक ऑफर्ड रेट। इसी से मिलता जुलता इंडिया में जो चीज़ है वो है माइबॉर। माइबॉर यानी कि मुंबई इंटरबैंक ऑफर्ड रेट, मुंबई इंटरबैंक ऑफर्ड रेट इज अ बेंचमार्क फॉर ओवरनाइट इंटरेस्ट रेट बट ओनली फॉर द इंडियन रुपीज। ये ओवरनाइट, ये भी इंटरेस्ट रेट है, ओवरनाइट इंटरेस्ट रेट है फॉर ओनली रुपीज करेंसी, इसमें केवल रुपीज करेंसी है। एट विच बैंक्स कैन लेंड और बोरो फंड्स, इसमें बैंक्स लेंड या बोरो कर सकते हैं, जैसे ऊपर हमने देखा कि एक बैंक लेंड या बोरो कर सकता है, इसमें नीचे माइबॉर इंडियन करेंसी में लेंड या बोरो कर सकते हैं ना। और माइबॉर कब स्टार्ट हुआ था, लॉन्च हुआ था ये 15 जून 1998 में स्टार्ट हुआ था एज ओवरनाइट रेट, इसको ओवरनाइट रेट बोला जाता है, ये भी याद रखेगा। तो लाइबॉर और माइबॉर, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। सेबी के बारे में न्यूज़ आई है कि सेबी ने मना कर दिया है होटल लीला वेंचर को फॉर सेलिंग प्रॉपर्टीज टू ब्रुकफील्ड। तो सेबी के बारे में जान लेते हैं। सेबी कंस्टिट्यूट हुआ था 12th अप्रैल 1988 में एज एन इंटरिम एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर, लेकिन 4th अप्रैल 1992 में इसको स्टैट्यूटरी पावर दे दिए गए। याद रखिएगा सेबी एक्ट 1992 के अंतर्गत जो सेबी डिसीजन लेते हैं वो कलेक्टिवली लेते हैं, जिसमें चेयरमैन होता है और 8 अदर मेंबर्स होते हैं, और एक क्वासी लेजिस्लेटिव, क्वासी जुडिशियल, क्वासी एग्जीक्यूटिव बॉडी है। इट कैन ड्राफ्ट रेगुलेशंस, कंडक्ट इंक्वायरीज, पास रूलिंग्स एंड इम्पोज पेनल्टीज, ये सारी चीज़ें कर सकता है। आरबीआई डाइवेस्ट्स इट्स एंटायर स्टेक इन नाबार्ड एनएचबी। डाइवेस्टमेंट का मतलब क्या होता है, पहले एक बार सिंपल लैंग्वेज समझा देता हूँ। डाइवेस्टमेंट का मतलब होता है कि आप अगर अपना शेयर किसी दूसरे को बेच दो तो वो अपना डाइवेस्टमेंट कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल इफ गवर्नमेंट इज ओनिंग, फॉर एग्जाम्पल आरबीआई का एग्जाम्पल लेते हैं, आरबीआई मान लो 100% ओन करता है एनएचबी में, यानी कि नेशनल हाउसिंग बैंक में 100% ओन करता है आरबीआई। अब अगर गवर्नमेंट को वो बेच दे 100%, मतलब कि गवर्नमेंट अब वो जो शेयर पहले आरबीआई ओन करता था वो गवर्नमेंट ओन करेगी, अब गवर्नमेंट 100% ओन करेगी और आरबीआई जीरो करेगी। तो बेसिकली ये जो चीज़ हुई कि आरबीआई ने अपना शेयर जो था वो रिड्यूस कर दिया, तो ये रिडक्शन जो शेयर होल्डिंग में होता है वही डाइवेस्टमेंट कहलाता है, मतलब आप अपना शेयर होल्डिंग बेच दो। तो गवर्नमेंट का आप जो शेयर होल्डिंग है नाबार्ड और एनएचबी में वो 100% हो गया है। गवर्नमेंट नाउ हैज 100% स्टेक्स इन बोथ ऑफ देम। तो एनएचबी याद रखिएगा नेशनल हाउसिंग बैंक कहलाता है, ये 9th जुलाई 1988 में बना था अंडर द नेशनल हाउसिंग बैंक एक्ट ऑफ 1987। तो नेशनल हाउसिंग बैंक एक्ट 1987 का था, उसके अंतर्गत 9th जुलाई 1988 में एनएचबी बना। एनएचबी जो है एपेक्स फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है हाउसिंग के लिए, इसमें 100% शेयर होल्डिंग किसकी थी, आरबीआई की थी, 100% आरबीआई के अंतर्गत आता था, ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ ये आपको मैं। इसने एक इंडेक्स बनाया जिसको हम एनएचबी रेसिडेक्स बोलते हैं, जो कि बेंचमार्क की तरह काम करता है फॉर प्राइस इंडिकेटर्स, जो इंडियन सिटीज में प्राइस इंडिकेटर है हाउसिंग का, उसके रिगार्डिंग एनएचबी रेसिडेक्स कहलाता है, याद रखिएगा। नाबार्ड याद रखिएगा एपेक्स डेवलपमेंट बैंक है इंडिया का, हेडक्वार्टर नाबार्ड का मुंबई महाराष्ट्र में है। 1982 में बना था शिवरमन कमेटी के रिकमेंडेशन में, शिवरमन कमेटी के रिकमेंडेशन में बना था टू इंप्लीमेंट द नेशनल बैंक फॉर एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट एक्ट 1981। तो 1982 में ये बना था, और बेसिकली ये डायरेक्ट लेंडिंग नहीं करता है बल्कि माइक्रो फाइनेंस कंपनीज को पैसा देता है, तो वो जाके नीचे देते हैं ना, लेकिन डायरेक्ट लेंडिंग नहीं करता है, मतलब आप डायरेक्ट किसान हो तो आप डायरेक्ट नाबार्ड में जाके पैसा नहीं मांगोगे। ओके, गवर्नमेंट की जो शेयर होल्डिंग है वो 100% हो गई है, और ये जो डाइवेस्टमेंट हुआ है किसके रिकमेंडेशन पे हुआ है, तो ये नरसिम्हन टू जो कमेटी बनी थी उसके रिकमेंडेशन पे हुआ है। और रिसेंटली एक डिस्कशन पेपर भी बनाया था आरबीआई ने ऑन हार्मोनाइजिंग द रोल एंड ऑपरेशंस ऑफ डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एंड बैंक्स, तो उस रिसर्च पेपर डिस्कशन पेपर के बेसिस पे हुआ है, तो नरसिम्हन कमेटी टू और वो जो डिस्कशन पेपर था वो। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पेजेस, आगे की तरफ मूव करते हैं, लास्ट पेज पे आते हैं। सुप्रीम कोर्ट लॉयर्स ऑनर्ड एट न्यूयॉर्क गाला। तो सुप्रीम कोर्ट के जो लॉयर्स हैं जिनका नाम है एक सेकेंड बता देता हूँ आपको, लिखा हुआ है हाँ, अरुंधति काटजू और मेनका गुरुस्वामी। अरुंधति काटजू और मेनका गुरुस्वामी को इसमें टाइम 100 गाला, जिसमें मतलब 100 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल है उनको अवार्ड दिए गए।
तो ये लोग जो थे दे वर फाइटिंग फॉर डिक्रिमिनलाइजिंग होमोसेक्सुअलिटी इन इंडिया, इसलिए अरुंधति काटजू और मेनका गुरुस्वामी को सुप्रीम कोर्ट के जो ये लॉयर्स हैं इनको मिला है अवार्ड दिया गया है न्यूयॉर्क गाला में, है ना, याद रखिएगा। मैजिक मिल्क, मैजिक मिल्क बेसिकली हाँ एकिडना की बात कर रहे हैं। एकिडनास क्या होते हैं, दे आर नोन एज स्पाइनी एंट ईटर बोलते हैं इनको, स्पाइनी एंट ईटर बोला जाता है, दे आर यूनिक एग लेइंग मैमल्स। तो याद रखिएगा एकिडना जो होते हैं वो एग लेइंग होते हैं, ईसे एकिडना ईसे एग लेइंग मैमल्स होते हैं। दे आर फाउंड इन ऑस्ट्रेलिया न्यू गिनी, उनको कहाँ कहाँ मिलते हैं वो ऑस्ट्रेलिया न्यू गिनी में मिलते हैं। और बेसिकली अभी रिसेंटली रिसर्च में ये पता चला है कि देयर मिल्क हैज अ प्रोटीन दैट कैन पंक्चर द सेल मेम्ब्रेन ऑफ मल्टीपल बैक्टीरियल स्पीशीज एंड दे कैन डिस्ट्रॉय द सोर्स ऑफ इन्फेक्शन। तो इनका जो मिल्क है वो सोर्स ऑफ इन्फेक्शन को डिस्ट्रॉय कर सकता है, तो ये आपको याद रखना है ना, एकिडना का मिल्क याद रखिएगा। यहाँ पे यूतूतू दिख रहा है आपको, यूतूतू इट इज़ अ रोवर यूतूतू एंड मून लैंडर चैंग E4। याद ये तो आपको पता ही कि लैंड यूतूतू जो है वो रोवर है और जो मिशन है उसका नाम है चैंग ई। अब ये क्यों है, बेसिकली ये बेसिकली काहे के लिए है, ये आपको फार साइड ऑफ मून के लिए, तो डार्क साइड ऑफ मून है या फार साइड ऑफ मून है उसके लिए चैंग E4 मिशन था, उसमें यूतूतू नाम का रोवर था, ये भी याद रखेगा। और यहाँ पे नासा का इनसाइट लैंडर जो है वो काहे के लिए है, वो मार्स के लिए है, उसने रिसेंटली अभी फर्स्ट मार्स को एक डिटेक्ट किया है मार्स के ऊपर, है ना। मार्स रेड प्लैनेट है, उसकी सैटेलाइट्स का नाम है फोबोस और डीमोस, तो याद रखिएगा। इनसाइट मिशन काहे के लिए है, इनसाइट लैंडर काहे के लिए, ये मार्स के लिए। सो दैट इज इट फॉर द डे फ्रेंड्स, आई होप यू लाइक्ड आवर वीडियो, प्लीज डू लाइक शेयर सब्सक्राइब, कीप लविंग अस, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।